हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स, मैं हूं आकाश कोटनाला और आप देख रहे हैं कंप्यूटर वर्ल्ड टिप्स एंड ट्रिक्स चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए एक खास एप्लीकेशन लेकर के आया हूं। अगर जो आप लोग इस एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं तो आप लोग अपने किसी भी कॉन्टैक्ट पर, किसी भी नोटिफिकेशन पर आप 3D रिंगटोन सेट कर सकते हैं। अगर जो आप लोग सीखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक का देखते रहें। लेकिन ये सब शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि अगर जो आपने अभी तक अपना कंप्यूटर वर्ल्ड टिप्स एंड ट्रिक्स चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह की और भी वीडियोस देखने के लिए आप अभी तुरंत ये चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। आप यहाँ पर अगर जो वीडियोस में यहाँ पर जाते हैं तो आप लोगों को यहाँ पर 450-500 वीडियोस यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। आप यहाँ पर आ सकते हैं, कुछ नया सीख सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें अपने एंड्रॉइड फ़ोन पर एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी होगी। इसका जो साइज़ है लगभग 24-25 MB का है। तो आप लोगों को ये एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेनी है। इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। इसका जो नाम है वो है 3D साउंड रिंगटोन्स। तो मैं यहाँ पर इसको ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर एडवर्टाइज काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर आएंगे तो मैं इसके लिए जो इसका जो इंटरनेट कनेक्शन है उसको यहाँ पर ऑफ कर लेता हूँ। तो जैसे कि यहाँ पर हमारी जो एप्लीकेशन है यहाँ पर ओपन हो चुकी है। इसके बाद हमें यहाँ पर जो ये लोगो है इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देखेंगे कि हमारे सामने यहाँ पर ढेरों सारे यहाँ पर रिंगटोन्स हमें यहाँ पर मिल जाती हैं। आप यहाँ पर इनको सुन सकते हैं, इनको यहाँ पर प्ले कर सकते हैं। जो भी आपको पसंद आती है आप उसको अपने नोटिफिकेशन यहाँ पर किसी भी कॉन्टैक्ट पर यहाँ पर सेट कर सकते हैं। यहाँ पर कई सारी रिंगटोन्स यहाँ पर मिल जाती हैं। सारी की सारी यहाँ पर 3D रिंगटोन्स हैं। मैं यहाँ पर इनको प्ले नहीं कर सकता। अगर जो आप लोग इनको यहाँ पर देखते हैं तो काफ़ी अच्छा आपको यहाँ पर लगना लगेगा। जो भी आपको अपने नोटिफिकेशन या फिर रिंगटोन पर सेट करनी है तो आप उसको यहाँ पर क्लिक करेंगे। अगर जो आपको रिंगटोन पर सेट करनी है, अलार्म या फिर नोटिफिकेशन या फिर कॉन्टैक्ट पर अगर जो सेट करनी है तो आप यहाँ पर कर सकते हैं। इसी तरह की कोई भी रिंगटोन अगर जो आप यहाँ पर सेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप सेट कर सकते हैं। यहाँ पर किसी भी रिंगटोन को आप यहाँ पर सुन करके आपको जो पसंद आती है उसको आप सेट कर सकते हैं। अगर जो आप कॉन्टैक्ट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप पर्सनल किसी भी कॉन्टैक्ट पर कोई भी एक अलग से रिंगटोन सेट कर सकते हैं। जो ये एप्लीकेशन है काफ़ी सारे यहाँ पर रिंगटोन फ्री में मिल जाती हैं। अगर जो आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक करके जरूर जाएगा। साथ ही साथ इसी तरह की और भी वीडियोस देखने के लिए आप चैनल पर जा सकते हैं। और अगर जो आपके पास हमारे लिए कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव है तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में टाइप करके जरूर भेजिएगा। तो कहीं जाएगा नहीं, बने रहिए कंप्यूटर वर्ल्ड टिप्स एंड ट्रिक्स चैनल के साथ और सीखते रहिए और देखते रहिए कंप्यूटर वर्ल्ड टिप्स एंड ट्रिक्स चैनल। थैंक्स।